जब आप सोते हो तो आपके गले के मसल्स बहुत ज्यादा ढीले हो जाते हैं। इससे आपकी सांस की नली थोड़ी पतली हो जाती है। जब आप सांस अंदर बाहर लेते हो तो हवा को अंदर जाने में दिक्कत होती है। इस दबाव से गले के ढीले टिश्यू हिलने लगते हैं और यही हिलना खर्राटों की आवाज बनाता है। हल्के खर्राटे तो आम बात है, लेकिन अगर खर्राटे बहुत ज्यादा और लगातार आते हैं तो ये इस बात का संकेत हो सकता है कि आपके शरीर को ऑक्सीजन पूरी नहीं मिल रही।